हेलो फ्रेंड्स, क्या तुम्हें पता है दुनिया का सबसे मशहूर कंपनी एप्पल जितना 13 साल में फोन नहीं बेचती इतना नोकिया ने 6 साल में बेच दिया था। अगर आंकड़ा सुनोगे तो सच में दंग रह जाओगे। फ्रेंड्स आंकड़ा सुन लो, 2007 से 2020 के बीच में एप्पल ने बेचे हैं 195 करोड़ फोन, यानी 195 करोड़, और नोकिया ने 2007 से 2013 के बीच यानी 6 साल, लगभग 6 साल के बीच में नोकिया ने फ़ोन बेचे थे 286 करोड़, यानी 286 करोड़ फोन्स। और तो फ्रेंड्स ये जो अभी मैं बताने वाला हूँ इससे आप दंग रह जाओगे, आपको तोते भी उड़ सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। फ्रेंड्स मोदी यानी इंडियन गवर्नमेंट में खेल रत्न का नाम चेंज करके रख दिया है ध्यानचंद पुरस्कार, खेल पुरस्कार का नाम चेंज कर दिया है। क्या तुम्हें अच्छा लगे या ना लगे मुझे नहीं पता, मगर मैं बताने का मालिक था, बता दिया। और तो फ्रेंड्स क्या तुम्हें पता है ट्रेन का कलर ब्लू ही क्यों होता है? ज़्यादातर इंडियन ट्रेन्स का कलर ब्लू ही क्यों होता है? और भी दूसरे रंग का क्यों नहीं होता है मगर कुछ होता है, मगर ज़्यादातर पैसेंजर ट्रेन्स ब्लू कलर का ही बनाया जाता है। और तो फ्रेंड्स क्या तुम्हें पता कौन सा देश है जो सबसे पहले अंतरिक्ष में फिल्म शूटिंग करेगा? अभी किया नहीं है। और तो फ्रेंड्स क्या तुम्हें पता है वो कौन सा कंट्री जो सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर का यूज़ करता है? इन सब बातों को मैं बताने वाला हूँ इसी वीडियो में, तो जरूर मेरे साथ वीडियो के अंत तक। सो डोंट स्किप द वीडियो विदाउट वेस्टिंग योर टाइम, लेट्स गेट ऑन वीडियो टाइटल। आखिर क्यों एपिसोड 21। अगर पिछले वाले एपिसोड नहीं देखे हैं तो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड आई ऑल्सो सेट द आई बटन्स एंड इन स्क्रीन। लेट्स स्टार्ट। कौन सा कंट्री जो सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर का यूज़ किया करता है? तो फ्रेंड्स फाइनली उस कंट्री का नाम है इंडिया। इंडिया एक ऐसा कंट्री जो सबसे ज़्यादा फार्मर भी रहते हैं और सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर का यूज़ इंडिया में किया जाता है। क्या तुम्हें ये फैक्ट्स तुमसे इससे पहले कहीं पता था? नहीं ना। फ्रेंड्स क्या आपको पता है, आपने अक्सर सुना होगा कि इस इंसान को नागरिकता मिल गई, अमेरिका की इसकी उसको मिल गई। फ्रेंड्स क्या तुम्हें पता है सबसे पहला रोबोट कौन सा है जो सबसे पहले नागरिकता मिला था जिसको? फ्रेंड्स उस रोबोट का नाम है सोफिया एक ऐसा रोबोट है जो सबसे पहले सऊदी अरब ने जिसको दिया था नागरिकता, सिटीजनशिप। फ्रेंड्स अब इस इंसान को मेरे पीछे जो देख रहे हो इंसान का नाम है गंगा राम। फ्रेंड्स ये इंसान 32 साल से बिना तनख्वाह यानी बिना सैलरी का क्या करते, ट्रैफिक मैनेजमेंट करता है। तुम एक दिन भी नहीं करोगे, मुझे पता है, एक दिन भी सरकारी काम नहीं कर सो बिना पैसे का, मगर ये 32 साल से कर रहा है। इसका उम्र है 70 साल और इसका बेटे का एक्सीडेंट हुआ था, तभी से ये ट्रैफिक में फ्री में काम कर रहा है, ट्रैफिक मैनेजमेंट का काम कर रहा है। होना भी चाहिए। क्या तुम्हें पता है रूस एक ऐसा कंट्री बन चुका है जो सबसे पहले अंतरिक्ष में करेगा फिल्म की शूटिंग, और उस फिल्म का नाम होगा द चैलेंज। फ्रेंड्स इस फिल्म के शूटिंग के लिए 2 इंसान को भेजा जाएगा, एक कैमरामैन को और एक एक्ट्रेस को। एक्टर को नहीं भेजा जाएगा, सिर्फ 2 इंसान को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। इनकम भी तो होना चाहिए ना। वेलकम टू फैक्ट नंबर 1। फ्रेंड्स क्या तुम्हें पता है ट्रेन का कलर ब्लू क्यों होता है? मुझे पता है आप इसी के लिए अब तक यहाँ हो, अगर वीडियो देख रहे हो तो इसी के लिए देख रहे हो। फ्रेंड्स ट्रेन का कलर ब्लू इसलिए होता है क्योंकि मैं थोड़ा पीछे आपको लेकर चलता हूँ। 1990 में हर ट्रेन का कलर क्या होता था, रेड होता था। तो फ्रेंड्स क्या हुआ ना, जब एयर ब्रेकिंग सिस्टम आने लगा, पहले वैक्यूम ब्रेकिंग सिस्टम चलता था तो हर डब्बा पहले रेड कलर का होता था 1990 से पहले। उसके बाद एयर ब्रेकिंग सिस्टम आने लगा तो कुछ डब्बे में अप्लाई होने लगा एयर ब्रेकिंग सिस्टम। तो क्या होता था ना, अप्लाई तो डब्बे को पहचाना नहीं जाता था किसमें एयर ब्रेकिंग सिस्टम है, किसमें वैक्यूम ब्रेकिंग सिस्टम है। तो फ्रेंड्स तो जिसमें एयर ब्रेकिंग सिस्टम लगा हुआ होता था उसको कर देता था, उस डब्बे को कर देता था ब्लू, और जो वैक्यूम ब्रेकिंग सिस्टम होता था उसको कर देता रेड। तो फ्रेंड्स इसलिए कलर धीरे धीरे होने लगा एयर ब्रेकिंग सिस्टम हर डब्बे में, इसलिए हर डब्बा को कर दिया गया ब्लू। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद है। वीडियो को लाइक और शेयर कर देना जरूर। अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।